बेटा तू अच्छे से पढ़ाई कर, मैं तुझे सब कुछ ला के दूंगी। और अगर नहीं ला के दे पाए तो फिर मत पढ़ना। पक्का? पक्का। मुझे पेंसिल चाहिए अभी। ये ले बेटा। मुझे कंपास ला के दो। तुझे बेटा इन सब में से कौन सा कलर चाहिए? ब्लू। ये ले बेटा। और बोल क्या चाहिए? आर्यन कुछ सोच, वरना तुझे सच में पढ़ाई करना पड़ेगा। मम्मी मुझे फोन चाहिए, ऑनलाइन पढ़ाई करना है। अब देखता हूँ मम्मी मुझे फोन कैसे ला के दे पाती हैं। ए ले बेटा